अक्षी ओहो रोमे ने कहो भाईडा तू आवरो मेरे कन थोड़ो मिलन ने जो को तू कोई देसी दवाई रो जानकार है तो बताई दे। रोमो हमें आवनाड़ो ही है जो कोई देसी दवा बताई बा ले जो को ओ ठारी दूजी है आ खांसी आवे जगी आगी जावे तो केटा गड़ी बीरा थोड़ा तावड़े तप लो आडको ने कहीं तावड़ो मिले तो पगड़ा कहीं हावड़ो वे। ओहो ओहो थोड़ी कसरत कर लो। ओके बाबो हमें तो भाईडा 15 दिन रो ही रहो है ए 15 दिन ही आला पार हो जावे तो नुए जमारे आया आज तो भाईडा कौन न टोपी नोपी मामलो पारी कियो। ओहो अजे रोमो आयो कोनी के मैं हलू जो ठानी हाकड़े में हाथ बजे फोन कियो रोमा आवरो आवरो मेरे आज जुकाम लागुडो तभी टेव होनी रोज रोज पुरखे गई कहीं है ठानी ठारी लाग जी टाबरों ढलडो उड़ो है। उड़ी बाबा आयो आयो रोमो आयो भाई मेरो बचपन को वेली आयो। ओके पुरखा रोज रोज की है काट ठारी लागे तने। अरे रोमा हम हूँ तने के बताऊँ मैं एक दिन कहो मने खुनो पानी पाई दे वो गरम पानी पाई दे देखो मने ठाडो मटकी वालो पानी पायो मेरो गलो एडो सेटियो जाने कोई फेविकोल सेटियो है। मैं के बताऊँ तने हूँ दवाइयों लाला नाल गयो पर मेरे तो गलो हावड़ो वही कौन गलो आवड़ो वे मन लागे वही आवड़ो हूँ कौन बाईड़ा हम के हियालो निकल जे तो जाने नुए जमारे आयो। अरे काला पुरखा आ खोसी करे जन मुंडाड़ो हाथ राख ले मने इलाज करावण हारू बुलायो या खोसी दावण हारू बुलायो है। इलाज करने हमें तने केड़ो बुलायो है तू थोड़ो उकाड़ी रो जानकार है रोमा जिन्ना तने बुलायो है कोई तने फूड रो देखन को बुलायो नहीं। तू कोई उकाड़ी एड़ी बता सको पीते ही मेरे खोसी जाती रहे जाने कोई पी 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 बतूलियो गयो है। ओहो सेको इलाज कर रोमा सेको। अरे इलाज बता दे पहला तू मुंड बूंद राख खोसी कर खोसी को नहीं सीख गया। हाँ सीख कर 15 काट मने हुण पुरखा हाँ हूँ तने इलाज बताऊंगो बता ध्यान हुणी। हाँ ठीक है एक लाणो भगोलो लियो रो भगोलो लेन मी में नोनो पानी ना दे पानी नॉन मोन ओगनी काली मिर्चों नाक दे अदरक नोक परी 2-3 दिन लगती पीवी तेरे खोसी तो आगी जेबरी हुआ ठीक है हूँ पी ले हूँ। एंड एक बड़े ध्यान राखी हाँ रात की पी परी माथे पानी मत पीवी को पियोन भाईडा मेरे यार तू हरड़ी कर देनी यार ठारी तो तेरे जड़ो तू ही है रोमा रोमा थारी हावड़ू जी तेरे ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो ठीक है पुरखा हूँ हमें ओ तू जा ब्रो मेरे हावड़ तो हो जाई। अरे हावड़ू जी ठीक है हूँ मेरी गजबन गोरी ने कहूँ जो मेरे बाबू काली बना दे। हाँ ठीक ओ ठीक है जा ब्रो। अरे भाईडा रोमा आयो इलाज तो बतायो ओई करन देख लो दोने की करो वे जानो तो ठे जाई हमके एन हमके आ एक आवड़ हो जाए तो धका हूँ ही नहीं ही ठाई रो हगड़ो ध्यान राख वहाँ के मेरे नेड़ो ही नहीं आवड़ दो ही जुको हमने ए गजबन गोरी हमें के होयो थारे ओए बलके तन ठाकुन दिन 3 होया मने आँखों सी कर सिंको कर मेरा तो औतरा बारे आयरान भले पूछे होयो के अरे पूछू नहीं तो के करूं थे लो कियो हूं बोलू नहीं। अरे तो बोल भली कम से कम थोड़ी मीठी तो बोल तने बोलनो किड ना दियो आके जणो तणो यहाँ के मोह पड़ी मोह तो थोड़ी मीठी बोल जा मेरी गजबन गोरी मने तने ठा को नहीं ठारी लागोड़ी दिन 3 होया हूँ के तो दुखी हूँ ओ दे नहीं ते बोल तो बोल अड़ूज गयो। अरे अड़ूज गया तो मैं तो थाने बांध्या को नहीं जो को अड़ूज जाए। अरे वो अड़ूज्यो कोनी अड़ूज गयो मने ठारी लागोड़ी है खोसी आवे सीको आवे जके हूँ अड़ूज गयो पासो हा को आवे जिना तने को हाँ के तू आई पहला तो जा जान ठोकी हल्दियो बई भले फोगट गई एन माथे पियो ठाडो पानी मेरे माथे दो कपूरो कहते हैं पानी पा दियो ठाडो मेरे जड़ी लुगई थाने मिलते टेम लागी हूँ थारी कितनी सेवा करूँ थाने ठा है। अरे तू सेवा करे जकी मने ठा है हमें मने आधो घंटो होयो अटे खोसी आवे आलू जोड़ो बैठो हुइयो नहीं के ऊनो पानी लान पा दूं कर दूं एन बो रोम आयो मने उकाली आलू बा एक भलान गयो है अदरकन थोड़ी काली मिर्चो नौगन मारे बा उकाली करन लिया जो मन कहीं हाँ आवे तो कैठा हम उड़ जा मेरा हम लब नहीं करेला हमें
हाँ हाँ उठू उठू मेरे तो होरे जीव टुकड़ो खाणो ही नसीब में कोई नहीं कोरी थारे धके दौड़ती जूं तो जस कहूं है कौन ले ना हूं ओके ओकाली ले नहीं जेड़ा तो ए तो हो गया अरे होनो कनियो उठ जो ओकाली ले आई होनो कनियो आंगली बाल काटी दे ओके की औरत है मेरी आंगली बाल काटी ઓટો ની જેના કે કરું अरे यो करे कोई मने आवड़ती यो हिलाबरो ने लो कर दाल मेरी आंगली उने उने उकाली में बाल कटी रे मु के करूं धके तो मने धोई आवे ईरो इलाज ही बाकी पड़यो न मैं एको नयो ते बड़े इलाज करा दियो એલા તો ઘણાય કિયા બળે હું કોકણું જ રહી जिना तिना यहाँ के मेरे माथे जोर करी तो मने हावड़ फंपेड़ उठाण दे रात भर मने खोंसी आवे सिंको आवे इन कारण मने नींद को आई नहीं जिना हूँ तो जाणू आराम कर लूं थोड़ी देर एने तू आई जको आके अड़बड़ मेरी आंगली बाल काटी हमें जाके के उली दे हूँ पीऊं આ પડી પીલો કે આયો अरे कारी सैर कर ले नहीं रे मुंडो बाल काटियो रे एक मुंडो फाड़ दियो रे उल्टी होई एडी कोई उकाली बनावे તો કી કર બનાવે अरे यो पिनावे के थोड़ी नौकनी मो काली मिर्चों थोड़ी अदरक एन थोड़ो गरम मसालो नौकन लिया वाल तो मेरे ओके नहीं आवड़ हो जाल ते इमे के नौक्यो उनके तो नौक्यो इमे મો એક અદરકાળ ગોંટી પડ્યો બો નોક દિયો લબરી કાળી મિર્ચ નોક દીવી નોકન લઈ આઈ મે જણ સે કઈ આવળું જી लो फिरी काली मिर्चों एक अदरक को गोंठियो अरे इते तो हूं 12 महीना काट लार मेरी गजबन गोरी अरे तने कहीं ध्यान नहीं वाल तो मने पूछ लाल नहीं तू के दाल के मैं अपने को नु हापी बिना लाल मेरे ओ तो एक ते मुंडो बाल काटियो और मुंडो रे जबर कारी सैर कर काटी रे अब तू जा हटू एक की आ फिर ले जा करे मेरे हटे हरदी हवड़ जाऊं तुम्हारे डॉक्टर ने बताऊं हॉस्पिटल जा जिन मन लगे मेरे ओ कोई इलाज होई भाणु भाई डकयो तो अठे यो एड्रेस तो भाणु आई दियो के डॉक्टर साहब इति रहे दियो कोनी डॉक्टर साहब कोनी गया ओ ए ऊपर दिए पण होय तो के तम जम कीड़ो है अरे आज इलाज हो जे तो भाईडा ओहो हो डॉक्टर साहब नमस्कार नमस्कार लकड़े माते तो टाइम है डॉक्टर साहब अरे पूरो तो हुन झालर लकड़े मात जान बैठ तो डॉक्टर साहब ये पूरो आखिर को कनी लगड़े रो कयो जण मैं देखियो केटा ऊपर मेलनी वो तो मेरे इलाज करवने आयो अरे केटा भाणु केड़ो डॉक्टर बतायो है कालो डॉक्टर है मने लगे हाँ डॉक्टर साहब क्या तकलीफ है तकलीफ तो है जनो आया हूँ डॉक्टर साहब तो कोई फूट रहा देखना आया कौन लप लप मत कर फटाफट बता मारा और जानो है कटे डॉक्टर साहब तकलीफ तो यूँ है कि हूँ तो हरवा तू बताऊँ मैं कि एक 2-4 जगह क्यों फोगटरी हल्दी चिमने 2-3 दिन बटे हगड़ी हल्दियाँ ठोकन आयो घरे घरे आन में मेरी गजबन गोरी ने कहो तू अरे थारी गाता नहीं हुनानी है तकलीफ बताओ नहीं फिल्म अरे हूँ देखूँ तो ठेठ हूँ बताऊँ जो थाने पूरी बीमारी समझ में आवे रही मैं आप ही देख लो मैं डॉक्टर हूँ नहीं मैं डॉक्टर हूँ तुम्हारे करना है तो मैं आप ही देख लो हमें दू हाल बटे मोचे माथे अरे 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 अच्छी अरे डॉक्टर आई तकलीफ है मुँह मोटी हाँ तो बैठ माचे माथे बैठ तो हाथ रख मर गई मारे माथे आई भाई तू बट बैठ जान यार हाथ लाओ ना तो निकनी अरे डॉक्टर साहब के करो से को मने कहो तो खरी अरे अरे ओय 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 अरे भाणु थारा भला होवे रे केड़े डॉक्टर कने मिलियो मेरा लारू पिसवाड़ो हुजा दियो रे मम्मी ठोकी क्यों अरे तेरे कुटेड़ा ही तने लगने ते केड़े डॉक्टर कने मिलियो रे मेरे तो लारू हैंग हुई रे खाए डॉक्टर कट गया थे
अरे बी गली रे मोजान वो मोटड़ो गेट लागुड़ो नहीं वो घरे अरे वो तो भेमंग डॉक्टर है।